तो ये एक्सल निकाल चुका हूँ मैं संजय सेठ की गाड़ी का। ये देखिए बाहर आना, इधर लेना पैसा, इधर लेना। अरे यार पैसा मजा ना दिया यार, मुझे देखो घर घर की आवाज आवेगा तो देखो देखो रे देखो, गाड़ी गड़ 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 कर रही है ना। गाइस कृपया करके ध्यान दे कि अपने बेरिंग को टाइम टाइम चेक कराते रहे, वरना मेरे जैसी हालत हो सकती है आपकी भी। आपकी जैसे नहीं, बेरिंग की तरह। हाँ मेरे जैसे क्या मतलब, मैं अटका नहीं रास्ते में कहीं भी, भगवान की दया से मैं टाइम से आ गया। ये तमन्ने वाला गाड़ी बहुत ज्यादा गड़ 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 कर रही है, और भाई को टायर फटे तो देखो गड़ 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 कर रही है। हाँ फिर मैं राजेश उधर तमन्ना महेंद्र मोटर के राजस्थान अजमेर भाई के डाला में चेंज कर दियो साहब यार, कर जा। एक बार मैं बेरिंग चेंज करवा जा रहे हैं। अपना खास आदमी है, लाइक करे, फॉलो करे, कमेंट करे, मस्त आदमी है। आइयो और मेरा नाम ले लीजिए, संजय सबड़ पर हम डिस्काउंट दिलाइए, हम दाना 50 रुपये, कोई दिक्कत नहीं है। चाय तो अच्छा